press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. नमस्कार, आप देख रहे हैं SMP झारखंड। तो हमारे तरफ से आप सभी दर्शकों को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। ये वर्ष आपके लिए मंगलमय हो, खुशियां भरा हो। हम आइए चलते हैं नेक्स्ट विजुअल की तरफ कि इस नए साल का जश्न लोग किस तरह से मना रहे हैं। रातू रोड मंदिर, माँ शेरावाली का मंदिर है यहाँ पे भी देख सकते हैं किस प्रकार से पूजा करने के लिए सभी पहुँचे हुए हैं। हर कोई चाहता है कि हमारा समय, हमारा साल, हमारा दिन सुखमय और शांति से बीते। इसी मंदिर के, माँ शेरावाली के मंदिर के बगल में श्री साईं मंदिर है, वहाँ भी आप देख सकते हैं। तो मंदिरों की सजावट भी इस समय आप देख सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत सजावट किया गया है। आप देख सकते हैं काफ़ी मंदिरों में, हर मंदिरों में काफ़ी लोग इस आज का जो नव वर्ष की शुरुआत है पूजा पाठ से चालू कर रहे हैं। आज मंगलवार है, बजरंगबली का आज दिन है। तो हनुमान मंदिर, जैसा कि अभी आप यहाँ देख रहे हैं, सिद्ध दक्षिण मुखी बजरंगबली मंदिर, रातू रोड। तो आप देख सकते हैं लोगों का काफ़ी यहाँ पे पूजा करने के लिए काफ़ी संख्या में लोग पहुँच रहे हैं और हर किसी का नव वर्ष मंगलमय बीते, इस कामना के साथ मंगल मूर्ति श्री बजरंगबली के मंदिर में भी सभी पूजा अर्चना करने के लिए पहुंच रहे हैं। काफ़ी भीड़ है, पूजा करने वाले लोग, काफ़ी लोग यहाँ आप देख रहे हैं पहुंच रहे हैं। तो लमसम रांची की जितने भी, रांची की क्या यदि मैं कहूँ, और हमारे देश की हर मंदिरों में इस प्रकार से भीड़ अभी देखा जा रहा है। तो शुरुआत भगवान के नाम से, और हम आगे भी विजुअल आपको दिखाएंगे कि आज का पहला 2019 का पहला दिन कैसे लोगों ने मनाया और उसको ख़त्म किया, समाप्त किया आज का दिन। सुबह हमने आपको मंदिरों की दर्शन करवाई और लोगों के बीच में हम गए। अब रूबरू हो रहे हैं दोपहर के 2:10। जी हाँ, मैं पहुंचा हूं और मांझी देख सकते हैं मेरे आगे पीछे काफ़ी क्राउड है और काफ़ी जगहों से लोग आए हुए हैं। जितने भी सैलानी हैं बाहर से आते हैं, बंगाल से आते हैं, झारखंड के विभिन्न कोनों से आते हैं, बिहार से आते हैं। अभी हम जहाँ खड़े हैं ये है आपका और मांझी जैविक उद्यान। आप पूरे विजुअल में देख सकते हैं, काफ़ी क्राउड है, गाड़ियों के भी क्राउड है, व्यवस्था भी बहुत ज़बरदस्त है। और व्यवस्था में आप देख सकते हैं कि हमारे प्रशासन के लोग सभी जगह पर लगे हैं, मुस्तैद हैं। अब हम चलते हैं अंदर की तरफ, प्रवेश द्वार में चलते हैं हम अपनी टीम के साथ में। आइए रूबरू करवाएंगे लोगों से, जानेंगे उनका हाल और कैसा है आज का माहौल नए साल को लेकर। अब हम आए हुए हैं टिकट काउंटर के पास में और इस टिकट काउंटर के पास आप देख सकते हैं सैलानियों की बहुत तादाद में भीड़ है, काफ़ी रश है, काफ़ी लोग टिकट के लिए लंबी कतार में खड़े हुए हैं। कुछ लोगों से जानते हैं कि वो टिकट मिला नहीं मिला, तो वो चीज़ है। मैम, आपको टिकट मिला कि नहीं मिला? नहीं, अभी तक तो नहीं मिला है। कितनी देर हुई आपको? बस हम तो अभी आए ही हैं। अभी आए हुए हैं। हाँ। कहाँ से आए हैं आप? हम तो ये बोटी मोड़ से आए हैं। बोटी मोड़ से। आप बताइए, यहाँ पर हर साल आप आते हैं या पहली बार आए हैं? नहीं, पहली बार है। पहली बार आए हैं। तो आप यहीं पर रहती हैं या फिर बाहर कहीं? नहीं, हम यहीं के हैं।
मैम आप लोग कहाँ से आई हो? हम लोग रांची से आए हैं, लालपुर से। हम लोग फैमिली के साथ आए न्यू ईयर सेलिब्रेट, फिर यहाँ से उसके बाद फिर हम लोग जाएंगे कहीं खाएंगे लंच करके फिर। टिकट आपने ले लिया? नहीं, टिकट के लिए खड़ी हूँ, मेरी बहन गई हुई है लेने के लिए। क्या लेडीज के लिए अलग से यहाँ पे कुछ सुविधा दी गई है काउंटर्स की? अभी तो अनाउंसमेंट किया कि पीछे साइड है, महिलाओं के लिए अलग है। और आप कितनी देर से आए हुए हैं? हम लोग आधा घंटा हो गई है हमारी। हैप्पी न्यू ईयर। हैप्पी न्यू। आपने सुना कि अभी ये लोग आए हुए हैं और काफ़ी देर से खड़ी है, आधे घंटे तो हो ही चुके हैं। अभी और जानने की कोशिश करते हैं कि टिकट काउंटर में लेडीज़ की अलग से व्यवस्था की गई है कि नहीं। उसके प्रति सजग रहे, सतर्क रहेंगे। सामान की सुरक्षा की जिम्मेवारी स्वयं आप देख सकते हैं टिकट काउंटर के पास काफ़ी रस है। रस को संभालना भी बहुत मुश्किल है। लोग एक दूसरे को धक्का मुक्की करते हुए दिख रहे हैं। भांति इस साल भी उतना ही रस होगी, तो यहाँ पर कुछ मैनेजमेंट को करना था। बाएं तरफ पीछे चले जाइए, लाइन बनाइएगा और वहाँ से टिकट लेंगे। अभी हम जहाँ खड़े हैं ये लेडीज़ काउंटर है, यहाँ पर लेडीज़ की अलग से व्यवस्था की गई है। और यहाँ पर तब भी आपको जेंट्स दिख रहे हैं। टिकट है, चले जाइए और अपना टिकट चेक करवाइए, उसके बाद अंदर जाइएगा। जिनका टिकट हो गया है आप चले जाइए। अच्छा, ये जो काउंटर लगी हुई है ये लेडीज काउंटर या जेंट्स काउंटर? ये तो आपका जेंट्स काउंटर है, लेकिन लेडीज के लिए आपका पीछे है। लेडीज काउंटर कितनी दूरी पर दी गई है? सामने। अच्छा, तो जहाँ जेंट्स का काउंटर है वहाँ लेडीज दिख रही है। क्या हम लोगों की व्यवस्था में कुछ चरमराहट दिख रही है आपको? वैसा नहीं है सर, हम तो बार बार ही अनाउंस कर ही रहे हैं कि इस तरह का करना है, लेकिन महिलाएं भी नहीं मान रही हैं। तो इसके लिए आप लोगों ने कुछ पुख्ता ये नहीं किया था कि एक काउंटर हम ऐसा दर्शा दें ताकि वहाँ पर ही महिलाएं डायरेक्ट जाए और उनको सुविधा हो जाए? दर्शाया हुआ तो है सर, पीछे साइड में हम सुबह से ही बता रहे हैं कि नहीं, 2 काउंटर महिलाओं के लिए स्पेशल रिजर्व है। महिलाओं को बार बार वहाँ भेजा भी जा रहा है, लेकिन कुछ इधर उधर हो जा रही हैं। देखिए यहाँ पर इनका कहना है कि महिलाओं का काउंटर पीछे की तरफ में ज़्यादा दूर पर नहीं है, लेकिन तब भी यहाँ पर ज़बरदस्ती महिलाएं अपना लाइन लगा के खड़ी हुई है। खैर कोई बात नहीं, नई साल की उमंग है और ऐसी उमंग में लोग कुछ एंजॉय इस तरह से भी करते हैं। नव वर्ष आपके लिए। हैप्पी न्यू ईयर सर। हैप्पी न्यू ईयर, सेम टू यू। सभी विजिटर्स को नव वर्ष की मंगलमय शुभकामना। सर इस बार भी क्राउड काफ़ी सालों के बाद ही बढ़ी हुई है। मुकम्मल व्यवस्था कर रखी है और अंदर मैं अभी जस्ट घूम कर आ रहा हूँ। सारे विजिटर्स बहुत खुश हैं, व्यवस्थाएं बिल्कुल दुरुस्त हैं। हम लोगों ने 9 काउंटर खोल रखा है, महिलाओं के लिए अलग काउंटर खोल रखा है, दिव्यांग की फ्री की गई है, सारे अनाउंसमेंट हो रहे हैं, सारे विजिटर्स बहुत खुश हैं। हम लोगों ने पूरी अपनी तरफ से ताकत होकर। सर आपका नाम सुन नाम? मेरा नाम प्रमोद कुमार अग्रवाल। सर यहाँ पर क्या है? मैं सहायक वन संरक्षक। आप सुन सकते हैं सर की तरफ से पूरी तरह से व्यवस्था दी गई है और 9 वर्ष में इस भांति तो क्राउड होती ही है। लोगों को जानकारी भी दी जा रही है पल पल की, भाई कहाँ पर लेडीज़ काउंटर है, कहाँ जेंट्स काउंटर है। और चारों तरफ से आप देख सकते हैं काफ़ी मात्रा में क्राउड आई हुई है। 19 का पहला दिन है, भीड़ बहुत ज़्यादा है। आप तमाम दर्शकों का हार्दिक हार्दिक स्वागत है भगवान बिरसा जयंती उद्यान में। 9 वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं आपको देता है। दोनों तरफ काउंटर है, दाहिनी तरफ एक एक करके आप देख रहे हैं सभी टिकट चेक किए जा रहे हैं और एक एक करके सभी अंदर जा रहे हैं और वहां से टिकट लेंगे। आप देखें एक एक करके टिकट चेक किया जा रहा है और सबको अंदर की तरफ भेजा जा रहा है जो भी इस चिड़ियाघर में जाना चाह रहे हैं। बिरसा जयंती उद्यान की तरफ से 9 वर्ष मंगलमय हो, शुभ हो। भगवान बिरसा जयंती उद्यान ये मंगल कामना करता है। अभी हम भ्रमण कर रहे हैं चिड़ियाघर का। आप देख सकते हैं सैलानियों की भीड़ काफ़ी मात्रा में है। सही बात है, कोई भी अगर आना चाहता है तो इस तरह की प्रकृति का मज़ा लेने आना चाहता है जहाँ शांति सुकून से हो। और शुरुआत ही जब सुकून से हो तो पूरी साल जो है वो सुकून में ही गुजरती है। हमारे विजुअल में कुछ बोल देंगे तो सुना नहीं देगा। अभी रुपेश जी कहीं चले गए हैं, उनके जगह हमको दिला दिया गया है। तो भाई लोग बुरा मत मानिएगा, वीडियो देखने के समय में बोलने तो नहीं आ रहा है, लेकिन जितना बोलने आ रहा है उतना हम सिखा दे रहे हैं। का जी ठीक बोलो तो
चलिए